हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल रवि जी। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कैसे अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हो। सबसे पहले ये सुनिए। मिस्टर रब्बी, आपको कोई याद कर रहा है, प्लीज फोन उठाइए। मिस्टर रब्बी, आपको कोई याद कर रहा है, प्लीज फोन उठाइए। तो आपको कैसे लगा? आइए चलते देखते ये बनता कैसे। तो आप टाइप करें FFDMR और सर्च कर दीजिए। सबसे पहले वाले लिंक पे जाइए और ये देखिए आपके सामने वेबसाइट खुल गई है। इसमें बहुत ही नेम्स है, आप कोई भी निकाल सकते हो। और अगर अपने मर्ज़ी का सर्च करना चाहते हो तो यहाँ पे सर्च कर लीजिए। जैसे कि मेरा नाम है रवि, मैं रवि सर्च करूँगा। ठीक है, रवि सर्च कर दिया। अब देखिए सारे रिंगटोन्स आ गए। रवि आपको कोई याद कर रहा है, मिस्टर रवि है, रवि इट्स अर्जेंट कॉल सेइंग। ये देखिए, ठीक है, ये सारे। अब मैं आपको डाउनलोड करके बताता हूँ। वाली डाउनलोड लिंक आ गई, ये डाउनलोड। इस पर क्लिक करोगे तो डाउनलोड हो जाएगा। मिस्टर रब्बी कोई याद कर रहा ये है, डाउनलोड हो प्लीज चुका फोन है। उठाइए। मिस्टर रब्बी, आपको कोई याद कर रहा है, प्लीज फोन उठाइए। हो चुका है मिस्टर डाउनलोड। ठीक है, तो अगर आपको ऐसे ही वीडियोस चाहिए तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाने ना भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस लाता रहता हूँ। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे।